तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में आपको बेल आइकन दिखेगा, आप उसे प्रेस कर दीजिए। तो जब जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल क्रैक ओवर में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी गाड़ी का कैसे रिले टेस्ट कर सकते हैं। तो मैं जो रिले टेस्टिंग का है वीडियो, मैं इसे 4 पार्ट में करने वाला हूं। मैं फर्स्ट पार्ट में रिले क्या होता है और कैसे वर्क करता है उसके बारे में बताऊंगा। सेकंड पार्ट में फिर टेस्टिंग चालू होगी। सेकंड पार्ट से मैं सेकंड पार्ट में 3 पिन और 4 पिन रिले का टेस्टिंग बताऊंगा। थर्ड पार्ट में मैं आपको 5 पिन और 7 पिन का रिले का टेस्टिंग बताऊंगा और फोर्थ पार्ट में मैं सेकंड कैटेगरी जो 7 पिन रिले है उनका टेस्टिंग बताऊंगा। तो अभी फ़िलहाल ये पार्ट 1 है, तो पार्ट 1 में मैं रिले क्या होता है, रिले कैसे वर्क करता है उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक सर्किट डायग्राम है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ ये कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि ये रिले क्या होता है। तो जैसा कि हम सभी अपने घर में स्विच यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को ऑन ऑफ करने के लिए, बल्ब हो या आपका ट्यूबलाइट हो, फैन हो, सभी को ऑन ऑफ करने के लिए हम स्विच का यूज़ करते हैं। तो रिले भी एक तरीके का स्विच है जो कि इलेक्ट्रॉनिक स्विच होता है। और इसका वर्किंग कैसा होता है, तो आप जैसा देख सकते हैं यहाँ पे ये सर्किट डायग्राम है। इस पे यहाँ मैंने 85 लिखा हुआ है। ये मतलब ये सब जो आपको लाइंस दिख रही है सारे टर्मिनल है। जैसे मैं ये वाला आपका ले लेता हूँ एक रिले। ये 7 पिन रिले है। मैं इस ये जो है आपका 5 पिन रिले के बारे में बता रहा हूँ, बट वर्किंग सेम है। आपको मैं इसको खोल के दिखाऊंगा इसके अंदर का ये जो सर्किट कैसा है और इसका सर्किट दोनों आप मैच करिएगा, लग पूरा बिल्कुल सेम है। तो मैं आपको एक बार सर्किट एक्सप्लेन कर देता हूँ कि क्या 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 है। तो जैसा देख सकते हैं ये पहला टर्मिनल आपका 85 है और ये नेगेटिव साइन मैं यहाँ दिया हुआ हूँ। ये दूसरा टर्मिनल आपका 86 है, पॉजिटिव साइन दिया हुआ हूँ। और यहाँ इन दोनों टर्मिनल के बीच में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ होता है जिसका वैल्यू 50 से लेके 150 तक होता है। मतलब 50 से लेके 150 के बीच में इसका जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है वो होगा और ओम्स में होगा। और ये जो आप देख देख रहे हैं जो टर्मिनल 85 और 86 के बीच में एक आपका सॉलिनॉइड कनेक्टेड है। यही कॉइल के थ्रू आपका जो आपका स्विच है ये मूव करता है। तो आपका ये सॉलिनॉइड है। आपका देख सकते हैं 87 और 87A है, मतलब यही दो से हम आउटपुट लेंगे। और ये आपका 30 ग्राउंड पिन होता है और ये आपका स्प्रिंग है। तो मैं आपको एक बार ये जो है आपको रिले खोल के दिखाता हूँ और इसको भी आपको बताता हूँ डायग्राम के साथ में। तो आप जैसा देख सकते हैं ऐसे वाले जो रिले होते हैं इसमें आपको पिंस दिख रहे होंगे, देखिए। तो ये आसानी से निकल जाते हैं। तो आप ऐसा कोई भी स्क्रू ड्राइवर लेके तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये आसानी से निकल गया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ डायग्राम के अकॉर्डिंग। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका सॉलिनॉइड है। ये देखिए, ये आपका सॉलिनॉइड है जो कि यहाँ पे है। आप स्विच देख सकते हैं, ये वाला स्विच है। ये देखिए, ये यही आपका मूव करता है। ये देखिए, देखिए। और ये जो आपका 2 पिन दिख रहा है, देखिए, ये देखिए, ये वाला जो पिन है आपका ये अभी 87 में 87A में है। और ये जो दूसरा पिन है आपका ये 87 में है। तो देखिए इसे मैं मूव करा तो देखिए, और यहाँ पे आपका स्प्रिंग है। यही 2 टर्मिनल्स हैं, इन्हीं के बीच में शिफ्ट होता है, देखिए। तो आप देख सकते हैं डायग्राम के साथ में बिल्कुल सही है। और जब भी हम यहाँ पे सप्लाई देंगे दोनों पे टर्मिनल पे, तो ये सोलेनॉइड वर्क करेगा, इसको अंदर की ओर खींचेगा और ये रिले वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स, रिले की वर्किंग में बस इतना ही था। आप पार्ट 2 अगर देखना चाहते हैं जिसमें मैंने 3 पिन और 4 पिन का टेस्टिंग बताया, तो मैंने उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से जाके उसे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए, थैंक यू वंस अगेन फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत।